जी दोस्तों, आज एक हमारे पास पीसी आया है। कस्टमर की डिमांड के ऊपर हमने रेडी किया है इसको। ये मैं आपको दिखाता हूँ। गेम मैक्स की इसकी ना बॉडी है। ये पूरी केसिंग इसकी गेम मैक्स की है, RGB केसिंग में। ठीक है, तो ये देख सकते हैं जैसा कि ये टोटल LEDs इसकी ब्लिंक कर रही हैं। तकरीबन 3 से 4 कलर हैं इसके अंदर। i7 6 जनरेशन का इसके अंदर मदरबोर्ड लगा हुआ है। प्रोसेसर है साथ। इसके अंदर DDR4 की रैम आती है। 8 GB की 2 स्टिक्स हैं। ये मैं मुकम्मल मैं आपको इसका बॉक्स ओपन करके फिर चेक करवाऊँगा। सबसे पहले मैं आपको ये चीज़ चेक करवा दूँ। इसकी स्पेसिफिकेशन जो है, इसके अंदर असूस का मदरबोर्ड लगा हुआ है। ठीक है, तो ये चीज़ आप देख रहे हैं। i7 6700 6700। ठीक है, 3.4 GHz का इसका प्रोसेसर है। ठीक है, इंटेल कोर i7 6700। 6000 की जो सीरीज़ होती है ना, इनके 6000 की जो सीरीज़ होती है, इसमें ये 6 जनरेशन जो है ना काउंट होता है। इसमें फर्स्ट जनरेशन की जो है वो 1000 की सीरीज़ में, सेकंड जनरेशन की जो है वो 2000 की सीरीज़ में, थर्ड जनरेशन की 3000 की सीरीज़ में। इसी तरह ये जो है ना 6700 है, तो ये 6 जनरेशन की जो है ना सीरीज़ काउंट होगी। तो अभी मैं आपको इसकी ओपन करके चेक करवाता हूँ मुकम्मल। देखिए मैं ओपन करता हूँ। बिस्मिल्लाह। जी दोस्तों, ये देख सकते हैं आप, RGB फ़ैन लगे हुए हैं इसके ऊपर। 2 फ़ैन ऊपर है RGB, और एक फ़ैन ये पीछे लगाया हुआ है इसने कूलिंग के लिए। ठीक है, ये असूस की जो है ना इसके अंदर मदरबोर्ड लगा हुआ है। ये DDR4 रैम है। ये देख रहे हैं आप, 8 GB सिंगल स्टॉक में लगी हुई है। 8 GB सिंगल स्टिक है, PC4। ठीक है, ये ओपन करके तो मैं आपको रैम बाहर निकाल के फिर भी चेक करवाऊँगा। ये इसका हीट सिंक जो लगा हुआ है, ये लॉक्स वाला है। इसके अंदर ये मुकम्मल NVIDIA की इसका कंट्रोलर लगा हुआ है। ये इसकी सप्लाई है, 500 वाट की इसकी सप्लाई लगी हुई है। ठीक है, ये मुकम्मल इसकी वायरिंग जो है ना, जो केबल है, वो पीछे वाला जो इसका एरिया है उसके अंदर मुकम्मल इसने छुपाई हुई है। बड़ी नफीस जो है ना वो तरीके से इसने केबलें बाहर निकाल के तो इसकी फिटिंग की हुई है। ये फ्रंट वाला एरिया जो है, देख रहे हैं आप, इसकी लाइट्स जो है वो ब्लिंक हो रही हैं। RGB लाइट्स इसके अंदर लगी हुई हैं फ्रंट पे। ये गेम मैक्स देख रहे हैं, ये जेन्युइन गेम मैक्स की बॉडी है। सो इसकी बैक के ऊपर जो जो ऑप्शन हैं वो मैं दिखाता हूँ आपको भी। जी सर, इसमें PS2 है और HDMI की ऑप्शन है। HDMI भी है इसमें। ठीक है, ये आपको मैं दिखाता हूँ। ये HDMI है। ठीक है, और ये D पोर्ट है, डिस्प्ले पोर्ट। ठीक है, HDMI और डिस्प्ले पोर्ट। उसके बाद है ये DVI माइनस में, DVI पोर्ट है और VGA पोर्ट है इसमें। ठीक है, उसके बाद ये 3.0 USB इसकी पोर्ट है। 2 3 4 5 6 पोर्ट्स है इसकी 3.0 की। उसके बाद ये 2 पोर्ट्स इसकी बैक पे हैं 2.0 USB की। उसके बाद ये 7.0 जो है ना चैनल लगा हुआ है इसके अंदर ऑडियो का, साउंड का, जिसको हम कहते हैं। इसमें माइक है, साउंड है। ठीक है, और ये लाइन कार्ड की ऑप्शन है, वो जैसे आम सिस्टम में होती है। इसमें कोई इतनी रॉकेट साइंस नहीं है। ठीक है, ये मदरबोर्ड का जो मॉडल है इसका, ये चीज़ चेक करें, Q170M.C।
ठीक है। Q170M असूस का जो है ना मदरबोर्ड है, और इसकी जो UEFI बायोस लगी हुई है ना इसके अंदर, वो इसकी आती है 16 MB की, ठीक है, जिसको हम बिन फाइल कहते हैं। अगर कोई प्रॉब्लम हो जाए तो बिन फाइल जो है ना इसकी बायोस जो है ना इसकी अपनी वेबसाइट से आपको अवेलेबल मिल जाएगी। उसके बाद जो चीज़ है दिखाने वाली हूँ मैं दिखाता हूँ आपको, 1 मिनट। एडवांस जी, ये जो फ्रीक्वेंसी है ना इसकी, ये देख रहे हैं फ्रीक्वेंसी इसकी 3400 मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी लगी हुई है, ठीक है, जिसको हम रैम की कैश रैम कहते हैं, ठीक है। ये टोटल मेमोरी इसके अंदर जो है ना वो 16 GB है, 8 GB की 2 स्टिक्स लगी हुई हैं। अभी इसके अंदर जो है ना ये हार्ड वगैरह नहीं लगी, हार्ड लगाएंगे इसके अंदर, ग्राफिक कार्ड लगाएंगे इसके अंदर, इसको मुकम्मल रेडी करके फिर इसके अंदर कोई गेम प्ले करके ना तो आपको इंशाल्लाह दिखाएंगे। इसके अंदर फ़िलहाल जो कनेक्टर है ना, ये 6 पिन 8 पिन का फ़िलहाल नहीं लगा, लेकिन इसको कनेक्टर 8 पिन और 6 पिन का लग जाता है, अलहदा से भी लग जाता है। अभी इसको जो मुकम्मल चीज़ जो है ना रेडी करके इसकी जो है ना हार्ड वगैरह लगा के इसके अंदर SSD लगाएंगे, डाटा कार्ड लगाएंगे, ग्राफिक कार्ड लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद फिर इसके ऊपर को गेम प्ले करके आपको को PUBG वगैरह या GTA 5 या कॉल ऑफ ड्यूटी किसी किस्म की को गेम इसके अंदर प्ले करके उसकी मुकम्मल जो है ना फ्रिक्वेंसी टेम्परेचर वगैरह ये वो ग्राफिक कार्ड का भी चेक करवाएंगे आपको अगली वीडियो में इंशाल्लाह। सो आज के लिए इतना ही, इंशाल्लाह उम्मीद है आप हमारे साथ रहेंगे। अल्लाह हाफिज़।